अबे यार हमें अपने कबाब कम पड़ रहे हैं, तुम लोग दोनों आ गए हो। दावत है क्या वलीमे की यहाँ पे? खत्म हो गया हमारे पास भी कबाब। थोड़े प्यो ने दावत खोली है। हाँ? चल निकलो, चलो। आधा कबाब तुम लोगों को खिला दिए। वो देखो, वो तो सही लंगर खाने पे ही आई हुई है। अस्सलाम वालेकुम। पार्ट 3 यहाँ से जहाँ से छोड़ा था वहीं से पकड़ते हैं और शुरू करते हैं। कितने का दाना है? 250-300। 250-300। हाँ बताओ। सिर्फ पानी? नहीं, नहाने का पानी। बोलो सिर्फ पानी, पूछो तो सही। पानी उस अरे YouTube में डाल रहे हो? हाँ ना। नहीं कर यार, हम पेशावर से आए। नहीं कर पेशावर में तो नहीं लगता। हम तो इसके लिए वहाँ पे तरसते हैं। क्या बोला तूने? मिलता नहीं है वहाँ पे। तो नारियल पानी वाला तो मिल गया, उसको पकड़ लिया। अब यहाँ पे बैठ के नारियल पानी पीते हैं। आपको भी लाएंगे जी। ये है नारियल पानी वाले भाई। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। वो वलीद बैठा हुआ है। यूट्यूब चैनल दे ये उनको दिया से मलाई निकलेगी। ध्यान दे वो। पठान हो क्या? हम पठान है। पुख्तून है, पुख्तू दला दर्जी और पूरा बस कर जा। जोर लगाओ, जोर लगाओ। देरी निकला यार। ये पकी मलाई है, सही पकी। ये इसकी मलाई जो भी हम खाएंगे। वलीद पकड़ इसको 1 मिनट में। वलीद 1 मिनट पकड़। चखाओ मलाई मुझे इसकी। इसको ये दे दो, जेली है जेली। काफी मजे किए। अरे मजा। गप्पे ट्राई करने आए हैं जो काफ़ी फेमस और काफ़ी बेहतरीन सी। क्या डाल रहे हो आप लोग? मीठी चटनी, दही, मसाला, चने। भाई रबड़ी हाउस, असल रबड़ी मिलती ही यहाँ पे है। मैं क्या करेगा बाबा जान के तेरे। जो कि पेशावर में बिक रही है, सारा धोखा है। रबड़ी तो होती नहीं है, दूध होता है। अच्छा, जैसे सा रबड़ी ले ली, रबड़ी है, ट्राई करते हैं। अरे मजे भाई, क्या बात है भाई, क्या बात है भाई। अब मैं ट्राई करता हूँ, बड़ा बेहतरीन हो जाएगा। नहीं ये नहीं मैं ये वाला छोटा। ओह माय गॉड, टूट गया। तुमसे ना हो पाएगा। क्या ये लोग भी गोलगप्पू का इंतजार कर रहे हैं। वो तो नहीं है जी। नहीं मारो। बेटा, पिंजे मारेगी। सही पकड़। ये खत्म हो गई यार। मेरी तौबा तौबा तौबा। Early the next morning. जो करना है। अभी यहाँ पे आए हैं रोटी शेक वगैरह खाने के लिए, लेकिन ये सामने का जो व्यू है ये बता आउट नहीं क्लास सकते है यार। आप। आपके साथ शेयर नहीं कर सकते। थैंक यू वलीद भाई, थैंक यू सो मच। सिर्फ देखें 1 मिनट, 1 2 माशाल्लाह। ये सामने सी व्यू है और ये हाइको मॉल है। क्या बात है, कैमरा नहीं बता सकता इसकी खूबसूरती का अंदाज नहीं लगा सकता।
ना धोना बेंचो तेरे सामने यार, मैं थोड़ी कोई घर फारिग बैठा हुआ। दिस व्यू साथ में सूप रोज वगैरह कुछ और चीज़ें भी ऑर्डर की है, वो भी भेजिए। चिली 8 hours later. राशिद सी फूड, मछलियों का बाजार जी। आगे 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 आ गया। झींगा लेंगे शीश में। उसका सही है 900 केकड़ा अब ये मच्छी भी लेते हैं। ये देखो इसके दांत झींगा ले लिया। फिर आपने पहले क्यों बोला बहुत होता है? होते मछली में कांटे, वाई जैसे कांटे होते हैं, सवाल का क्या मतलब है? तू ना लेना मजे। मुल्ला कैसे दे रहे हो? मुल्ला 1000 रुपए। राशिद सी फूड अंदर। तो अभी यहाँ सारा सामान है पकाई के लिए। अंदर नीचे बैठेंगे। चलो कोशिश करो ज़रा जल्दी भिजवा दो। हवाले कर दिए, अभी वेट करना पड़ेगा कि कब हमें मिलेगी खाने के लिए। भाई आए हैं फुल प्रॉपर कराची राशिद सी फूड पे। लिटरली बहुत मज़ा आने वाला है। सही ग्रिल करवाई है हमने, तो रहने दो फिर। कुछ ग्रिल हो गई, कुछ कढ़ाई हो गई, कुछ फ्राइज हो गई। आए हाय बता नहीं सकता, मज़ा आएगा। मज़ा आएगा। काफ़ी टाइम बाद में कराची में ट्राई करूँगा, कम से कम 2 साल बाद। राशिद सी फूड 2.5 हो गई, 2.5 किलो ये हो गए। हो अब जाते हैं, बैठते हैं, फिर इंशाल्लाह टेस्ट करके बताएंगे कैसा है कैसा नहीं। वलीद अबू भाई कुछ और टेस्ट कर लेंगे। धमाल। टेस्टिंग करी सही। भाई साहब आ गई, अच्छा आ गई। ये चटनी डिप की हो रही है इसके मुंह में। वाह वाह मजेदार मजेदार। माशाल्लाह यार, बेहतरीन सीन है सीरियसली यार, मज़ा आ गया। आप भी आए, आपको लेकर आएंगे केमाड़ी हम। झींगा खोलते हैं अभी। क्या प्रांग? अबे वाह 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 वाह। ये ऐसे एक दाना उठाया। हाँ क्या कहता है फिर? आ गया मज़ा? झाड़ो मज़ा आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। ये डाल दो ना पीस उसमें। ये डालो। हाँ डाल। बेहतरीन मज़ा आ गया यार। और प्रॉन्स में ऐसा मसाला था, लेकिन पेट भर गया, नीयत नहीं भरी। वलीद कहते दोनों ही नहीं भरे। समझ रहे हो? वकास को क्या कहेगा? यार वकास भाई आओ, हम आपको किमाड़ी लेकर आएंगे। खुशबू लगा के। खुशबू पिशावर की लगा के आएगा या सऊदी वाली लगाएगा? Early the next morning. हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आए हुए हैं भाई कराची निमको, और निमको कॉर्नर बाय द वे। ये जो दुकान है इनकी, बड़ा अंकल से अभी हम लोगों ने लिए हैं सामान। क्या कहना है भैया, ये देखो, ये है आपका बेसन वाली मूंगफलियाँ, और मेरा फ़ोन में यही भूल गया था। अच्छा जी, बहुत काफ़ी अच्छी चीज़ें इनके पास, मज़ा आ जाता है खाने में लिटरली। क्या कहने हैं भैया आप? जब भी आता हूँ यहाँ से लाजमी लेके जाना पड़ता अरे क्या कहने हैं भैया। है। वी आर इन दिल पसंद। जो कराची आओ तो दिल पसंद ना हुआ तो स्वीट पकला हुआ सारा मैंने डलवा दिया, और अभी कुछ और स्वीट्स वगैरह वो डलवाते बोली। सो लेट नाइट निकले हुए हैं कॉक्स वे के लिए। और रेस्टोरेंट अभी आगे आएगा, हम वहाँ जाते हैं, कुछ चाय शाय इंजॉय करते हैं। खाना वाना तो खाया हुआ है, देन चौक वे की तरफ उतरते हैं। आज लास्ट नाइट है, फिर कल शावर जो होंगे इस टाइम हम
सो फाइनली वी आर इन दुआ रेस्टोरेंट। दुआ का तो लाइट ऑफ है, लेकिन वो अंदर वाली दुआ की लाइट ऑन है। ये दुआ। सो यहाँ पहुँच गए मैं और ये वली साहब। मज़ा आ रहा है फिर यार। यहाँ के व्यूज़ चेक कराते हैं आपको, लेकिन अगर थोड़ा रोशनी होती ना, मैं आपको बताता लिटरली यहाँ के सीन्स। लेकिन बस सीन ये है कि अब थोड़ा अंधेरे में देखो क्या दिखता है, पानी दिखे नहीं दिखे। हाँ, वो लग की बात है। सो यहाँ पे हम आया भी चाय पीने। रोटी का तो फ़िलहाल कोई मूड नहीं है। ये कुछ पेंटिंग लगी हुई है काफ़ी प्यारी सी, ज़बरदस्त। तो कुछ पेंटिंग लगी हुई है। यहाँ से अभी पहुँचते हैं, वहाँ कुछ चाय वगैरह पीते हैं। कुछ खाएगा तू? देख लेंगे। मेरा तो इतना मूड नहीं है ख़ास। मौसम काफ़ी अच्छा है यहाँ पे यार। हल्की हल्की सी ठंड है जो काफ़ी मज़े का। जीन्स पहनी है लेकिन फिर भी काफ़ी ठंड सी फील हो रही है। काफ़ी मज़े का व्यू है। हमारा प्लान बन रहा था कबाब जी का, लेकिन वो हो गया किसी वजह से कैंसिल। सो उस वजह से अभी हम यहाँ आना पड़ा है। कबाब जी क्या है वो आपको दिखाएंगे, देख लिए। सो आप लोगों ने कबाब जी देख लिया होगा। तो यहाँ का प्लान था, लेकिन हम आ गए यहाँ पे। दुआ। वाह, बड़े मज़े के अंदर के छोटे छोटे पत्थर। और वाह, ये देखो, यहाँ आए ना ग्रुप के साथ फिर मज़ा आया। तो ये सामने पत्खे भी आई हुई है, इंजॉय कर रही है। सो रेस्टोरेंट से जो रास्ता था उधर काम लगा हुआ है, तो हम लोग उसकी बैक साइड से आ गए इधर से। कैसी जगह से हम इस जगह से आए। और मेरे शू, ओह गॉड, सारे शू सारा अंदर रह जा रही है अंदर। वाह, बस ये मज़ा है यहाँ पे। क्या बात है जी। और आप लोग अंधेरा चेक कर रहे हैं? अंधेरा मतलब लाइक अंधेरा चेक कर रहे हैं? ओह माय गॉड, बीच में ना बोल। गॉड, बतखें भी है यार, बतखें बैठी हुई हैं सुकून में ना। पानी आया तक आता है ना। जस्ट फील दिस साउंड। अगर कोई जिन में आ गया मैं भाग जाऊँ। ऐसे वो घोड़ा पकड़ेंगे फिर। जस्ट फील इट। सारे के सारे इधर आने का सिर्फ मकसद यही है कि इस पानी की आवाज़ सुने। वाओ, ओह माय गॉड। और ये पीछे रेस्टोरेंट दुआ। आए कराची जब भी विज़िट करें तो इधर आएँ। अल्लाह, नीचे से तो होके आ गए हम और वापस दुआ के फ्रंट साइड पे आ गए हम लोग। और यहाँ पे दुम्बा, मुर्गा, दाल वगैरह जो आप लोगों ने खाना, हर चीज़ अवेलेबल कढ़ाई की शक्ल में, सीख की शक्ल में। काफ़ी मज़े की जगह है। काफ़ी लोग विज़िट कर रहे हैं यहाँ पे आके। जिंदगी बनाओ भाई। यहाँ के अच्छे सिक्योरिटी गार्ड हैं, बहुत अच्छे हैं जी, बहुत अच्छे हैं। दुम्बे शुम्बे लगे हुए, पकड़े शकड़े लगे हुए। और ये सारा व्यू है यहाँ का। और आपको यहाँ की हम ख़ास चाय पिलाएंगे प्यालियों में। अच्छा, ओए होए होए होए, अरे वैसे काम शाम लगा हुआ है अभी भी। यहाँ पे काफ़ी काम हो रहे हैं, ये देख सकते हैं आप लोग। तो एक हिसाब से जो दुआ रेस्टोरेंट है ऑक्सबे की जो साइड इसके साथ टच है, उस वजह से जो ना इसका कोई बैक नहीं है, इस सेंटर में पड़ा है। उस साइड पे देखा जाए तो उधर पानी है ऑक्सबे, जिसके लिए सीढ़ियाँ बना रहे जो
आप यहीं से नीचे उतर के जा सके सेफली, सिक्योरिटी है सारी। और ये बैक साइड, फ्रंट साइड, गिर रहा था मैं, बच गया। और फिर यहाँ पे ओह माय गॉड, ज़बरदस्त, क्या ही बात है जी। सो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। सो हम पहुंच चुके हैं दुआर रेस्टोरेंट, और अभी हम नीचे गए थे ऑक्सबे की साइड पे, जो काफ़ी अच्छा आपको व्लॉग में मज़ा आने वाला है। आप लोग ये व्लॉग एंजॉय करें और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते रहा करें, व्लॉग एंजॉय करें। सो भाई अभी तो ये एंजॉयमेंट चल रही है हमारे यहाँ पे, कुछ ऑर्डर शॉर्डर करते हैं, भूख शूख लगी हुई है हमें भी। और ये बॉन फायर लगाई हुई है इन्होंने, काफ़ी मज़े की स्मेल आ रही है इसकी, काफ़ी अच्छी खुशबू है। ये सिर्फ एक जगह नहीं है, वहाँ सामने भी लगी है, इसके बैक पे भी लगी है, और उस साइड पे भी कोने में कहीं लगी हुई है। तो मैं भी ख़ुद देख के आया, विज़िट करके आया हूँ। काफ़ी मज़े की जगह है और काफ़ी अच्छा सेटअप है, बेहतरीन। वलीद की सेल्फियाँ। सो एक चीज़ यहाँ पे और है जो मैंने अभी तक आपको नहीं बताई, सो वो है दुआर रेस्टोरेंट का फैमिली सी साइड। ये इसका सामने का जो एरिया है ये वाला, ये सारा फैमिली सी साइड है। मतलब आप यहाँ नीचे से व्यू भी इंजॉय कर सकते हो, बैठ के खाना शाना भी खा सकते हो, बड़ा मज़ेदार। और रात के टाइम फिर ये मौत मज़े भी हैं, क्योंकि वहाँ पे रात के टाइम से जो आवाज़ आएगी, पानी बिल्कुल ब्लैक नज़र आएगा, क्योंकि नीचे जो उसकी रेत वगैरह है वो है ब्लैक कलर की, ऐसे ही है। हाँ वहाँ समंदर की। बिल्कुल। मेरे बूट वल्ला मज़ेदार गर्म हो गए हैं। क्या ऑर्डर कर रहे, चाय कॉफ़ी मॉफ़ी होगी उनके पास? होगी भैया। एक्सक्यूज मी। सो हल्की फुल्की जो हमारी रोटी थी वो आ गई, और हम इसकी वजह से यहाँ पे सीट कुर्सी पे ही रख के खा रहे हैं। वही खोलो यार, खैर ज़बरदस्त। साथ में आई थिंक कोई इमली वाली चटनी है, नान काफ़ी बेहतरीन है यार। क्या कहते हैं, बेहतरीन हो गया सीन। लिए बहुत मज़ेदार है यार। इमली की चटनी है, वलीद ने नवाला पकड़ा, ये डिप किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आउट क्लास भी खा गई, कबाब खाने म्याऊं, बेचारी भूखी है। दूसरी भी आ गई। आ गई तुम, सब्सक्राइब ज़रूर करना। सब्सक्राइब लाइक और शेयर भी करना है। हम एक को खिला रहे, दूसरी भी आ गई। हमने यहाँ वलीमा खोला है, दावत खोली हुई है। बात तो सही है। तो भाई इसी के साथ जो है हमारी गर्मा गर्म चाय आ गर्म गई। चाय आ गई, और आप ये इसको इधर रख दो यार। हाँ उधर रख दो। ये लो, भाग गई, गई गई। अबे बड़े आला आ गया। अबे यार हमें अपने कबाब कम पड़ रहे, तुम लोग दोनों आ गए हो। दावत है क्या वलीमे की? यहाँ पे खत्म हो गया हमारे पास भी कबाब। तो अड़े प्याओ ने दावत खोली है। हाँ चल निकलो, चलो। आधा कबाब तुम लोगों को खिला दिए। वो देखो, वो तो सही लंगर खाने पे ही आई हुई है। तो कबाब शबाब हो गए ख़त्म, खा लिए, पेट थोड़ा जो कब करना था कर लिए, चाय शाय पी ली। अभी वलीद को जाना है वॉशरूम, उसको नहीं पता, लेकिन मैं उसकी वीडियो बना रहा हूँ कि वॉशरूम जा रहा है।